جی خواتین و حضرات، اس وقت ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں محمد قاسم صاحب، جو کسی تعارف کے محتاج نہیں. ان کے بارے میں ہم نے نیوز پیپرز میں بھی پڑھا ہے اور سوشل میڈیا میں بھی ان کے انٹرویوز دیکھے ہیں. تو آئیے ان سے بات کرتے ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ کیا کہتے ہیں خوابوں کی تعبیر کے بارے میں، اور انہوں نے کہاں کون سے خواب دیکھے ہیں اور کون کون سے خواب پورے ہوئے ہیں، اور مستقبل میں کون سے خواب ایسے ہیں جو ان کی تعبیر ہونے والے. سب سے پہلے جو ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کب آئے؟ جو مجھے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی بار زیارت نصیب ہوئی، وہ اس وقت میری عمر تقریباً 13 سال کی تھی. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد پھر جب میں 17 سال کا تھا، تو اس کے بعد کنٹینیوسلی مجھے یہ خواب آنا شروع ہو گئے، جن کا سلسلہ ابھی بھی جاری ہے. اچھا، یہ بتائیے گا کہ جو یہ خواب ہیں آپ کو کب سے آ رہے ہیں؟ ہم نے کہا کہ 13 سال کی، 13 سال سے آپ یہ خواب دیکھ رہے ہیں، تو ایسے کوئی ایسا کوئی خواب بتائیے گا جو جس کی تعبیر ممکن ہوئی ہو. اس میں کافی ڈریمز ہیں جن کی تعبیر ہوئی ہے. اس میں میرے پرسنل لائف سے ریلیٹڈ بہت سے ڈریمز ہیں جن جو سچے بھی ہوئے. اس کے علاوہ ترکی کے بارے میں ایک ڈریم آیا تھا 2017 فروری 2017 میں. اس میں مجھے ڈریم میں آتا ہے کہ ترکی جو ہے وہ سیریا کے علاقوں میں آپریشن کرتا ہے، اور وہ اس کے علاقوں پہ کنٹرول حاصل کرتا ہے. تو اگر آپ نے نیوز میں دیکھا ہو تو 2018 میں ترکی نے ایک آپریشن لانچ کیا سیریا میں، اور اس میں اس نے بہت سے کچھ علاقوں کو اپنے کنٹرول میں لیا. اور پھر اس کے علاوہ جو مجھے ابھی ریسنٹ ڈریم میں یہی آیا کہ جو زرداری ہوتے ہیں وہ ایک جلسوں میں تقریر کر رہے ہوتے ہیں، اور عمران خان کے جو پرائم منسٹر ہیں ان کے بارے میں باتیں کر رہے ہوتے ہیں. تو میں کہتا ہوں کہ ابھی جو زرداری ہیں، یہ زرداری صاحب ہیں، وہ تقریریں کر رہے ہیں. اب اس کے بعد میری باری بھی آنی ہے، اور مجھے بھی لوگوں سے ملنا ہوگا، تو مجھے اپنے تیاری کرنی چاہیے کہ مجھے کیا بات کرنی ہے اور کیا نہیں کرنی. تو یہ مجھے فروری میں ڈریم آیا تھا 2019 میں. تو ابھی آپ دیکھیں کہ اس کے بعد کافی نیوز پیپرز پہ انٹرویو بھی پبلش ہوئے، پھر آپ کے سامنے بھی اب میں آپ کو یہ ایکسپلین کر رہا ہوں ڈریمز. تو یہ اسی خواب کی ایک کہہ لیں کہ تعبیر ہے. اس کے علاوہ پھر جب جو کرنٹ گورنمنٹ آئی، تو جس دن الیکشن تھا اس دن مجھے ڈریم میں آیا کہ عمران خان صاحب پرائم منسٹر بنتے ہیں، لیکن وہ اس طرح سے کامیاب نہیں ہو پاتے جس طرح سے کہ وہ وعدے کر کے آتے ہیں. تو ابھی اگر آپ دیکھیں تو وہ آلموسٹ ویسے ہی تعبیر ہو رہی ہے اس خواب کی. اچھا، ریسنٹلی ایسا کوئی خواب جو آپ سمجھتے ہیں کہ ان دا فیوچر وہ پورا ہونے والا ہے؟ اس کے بارے میں کافی ڈریمز ہیں جو ان فیوچر جو ہیں وہ سچے ہو سکتے ہیں. اس میں یہ World War III کا ڈریم ہے، ایک غزوہ ہند سے ریلیٹڈ ہے. پھر اس میں یہ بھی ہے کہ جو یہ ڈریمز جب پھیلتے ہیں، اسپریڈ ہوتے ہیں، تو پھر یہ ابھی میڈیا تک ہیں، تو پھر بعد میں پولیٹیشنز تک جائیں گے، پھر اس کے بعد جو لیڈرز ہیں ان تک، اور پھر جو ریاستی ادارے یعنی آرمی چیف تک بھی یہ ڈریمز پہنچتے ہیں، تو پھر وہ ان کو بھی دیکھتے ہیں اور ایسے پھر ہوتا ہے. اچھا، آپ کے بہت سے انٹرویو ہم نے نیوز پیپر میں بھی پڑھے اور ساتھ سوشل میڈیا میں بھی دیکھے، تو آپ ان خوابوں کی جو تعبیر ہے ان کی تشہیر کیوں کرنا چاہ رہے ہیں آپ؟ یہ ڈریم مجھے تقریباً 28 سالوں سے آ رہے ہیں. تو اس سے پہلے میں نے کبھی کسی سے یہ شیئر نہیں تھے کیے ڈریمز، نہ میرا کوئی ایسا ارادہ تھا. یہ ایکچولی ہوا یہ کہ 2014 میں، اپریل 2014 میں مجھے پہلی بار خواب میں آیا کہ مجھے یہ جو ڈریمز دکھائے گئے ہیں ان کو میں لوگوں سے بیان کروں. تو ان کا جو مین مقصد ان خوابوں کو بیان کرنے کا یہی ہے کہ جو آنے والے مستقبل میں جو ایونٹس ہیں، جیسے World War III ہو گئی، غزوہ ہند یا اس سے، تو اس کے بارے میں پلاننگ کرنا. اور جیسا کہ آپ نے دیکھا ہوگا سورہ یوسف میں بھی ایک بادشاہ کو خواب آیا تھا، تو اس کی تعبیر یوسف علیہ السلام نے بتائی تھی، تو وہ تعبیر بالکل ویسے ہی ہوا. تو وہ انہوں نے اس کے بارے میں ایک پلاننگ کی، اور ایک بھرے قحط سے وہ بچ گئے. تو یہ بھی خواب تقریباً ویسے ہی ہیں، اور اس میں پلاننگ کرنی ہے جو ریاستی ادارے ہیں انہوں نے آنے والے ایونٹس کے بارے میں، تاکہ وہ جو ایونٹس جب وہ ہوں تو اس طرح سے ہمیں پریشانی نہ ہو یا مشکلات نہ پیش آئیں. اچھا، تو آپ کیا سمجھتے ہیں جو ابھی انڈیا اور پاکستان کے درمیان جو صورتحال ہے، تو اس کے بارے میں کوئی ایسا خواب آپ نے دیکھا؟
जी, इसके बारे में काफ़ी ड्रीम्स हैं। इसमें यह है कि इंडिया पूरी कोशिश करता है कि किसी तरह वो पाकिस्तान को रोके तरक्की करने से और पाकिस्तान को मज़ीद मुश्किलात में डालने के लिए बहुत कोशिश करता है, और अभी ये जो टेंशन है ये मुस्तकबिल में ये बढ़ती जाएगी। अच्छा, जो मौजूदा हुकूमत है इसके बारे में आप क्या कहते हैं? इसमें यह है कि मौजूदा जो करंट गवर्नमेंट है इसके बारे में मुझे बहुत से ड्रीम्स आए हैं कि वो यही आए हैं कि वो नाकाम हो जाएंगे, वो यानी उस तरह से कामयाब नहीं हो पाते। उसमें फिर इमरान खान अपनी जो प्राइम मिनिस्टर हैं इमरान खान साहब, वो अपनी पूरी कोशिश करते हैं कि किसी तरह वो जो वादे करके आए हैं वो उनको पूरा कर सकें, लेकिन उनके मुश्किलात होती हैं, जो इंटरनल ग्रुप्स होते हैं, कोलिशंस पार्टनर्स होते हैं, तो वो बहुत कोशिश करते हैं, लेकिन एक वक्त ऐसा आता है कि वो गिव अप कर देते हैं, कि वो कहते हैं कि नहीं, मैं अपनी तरह से जितनी कोशिश कर सकता था मैंने किया है। तो मुझे जो ड्रीम्स में ये भी आया कि जब वो नाकाम हो जाते हैं तो वो फिर सोचते हैं कि मैं नाकाम क्यों हुआ, तो उसके बाद फिर उनको इन ड्रीम्स का भी पता चलता है। उससे पहले शायद उनको थोड़ा बहुत इलम हो इन ड्रीम्स का, लेकिन उसके बाद फिर वो गौर से सुनते हैं, तो फिर इवन जो मैंने ख्वाबों में देखा है वो मुझसे यानी मिलते भी हैं, और फिर मैं उनको एक्सप्लेन भी करता हूँ कि ये क्या रीज़न थी इसके पीछे जो नाकामी हुई, और फिर वो डिटेल में सुनते हैं। फिर उसके बाद जो आर्मी चीफ हैं उन तक भी ये ड्रीम्स पहुँचते हैं। तो जो मेन मैसेज यही है कि जब तक इस मुल्क को शिर्क और उसकी इकसाम से पाक नहीं किया जाएगा, तब तक ये जो मर्जी प्लान बना लें, जो मर्जी सिस्टम आ जाए, वो उस तरह से कामयाब नहीं हो पाता जिस तरह से कि वो हम करना चाहते हैं, क्योंकि उसमें अल्लाह की मदद हमारे साथ नहीं होती। हमारे नज़दीक ये शिर्क और उसकी इकसाम शायद इतनी मायने ना रखती हों, लेकिन ये अल्लाह के नज़दीक बहुत बड़ी बात है, क्योंकि अल्लाह की जो अब वाहदानियत को चैलेंज किया जाता है तो अल्लाह सख्त नाराज़ होता है, और वो फिर मुसलमानों की उस तरह से मदद नहीं करता, और मुसलमान जो भी प्लान बनाते हैं वो फिर वो उनके कामयाब नहीं हो पाते। इसलिए आपने देखा होगा कि उम्मत मुसलमा भी बहुत से मसाइल में घिरी हुई है। तो उसकी मेन रीज़न जो मुझे ड्रीम्स में आई है वो यही है। अच्छा, बचपन से हम सुनते भी आ रहे हैं, पढ़ते भी आ रहे हैं ग़ज़वा हिंद के बारे में, ये बताइए कि ग़ज़वा हिंद कब होगी, कैसे होगी, और पाकिस्तान कैसे जीतेगा? इसमें जो ड्रीम्स में आया मुझे कि मिडल ईस्ट और तुर्की में डिस्ट्रक्शन शुरू होती है, उसमें फिर रशिया जो होता है वो फिर मिडल ईस्ट के इलाकों पे कब्ज़ा करता है, फिर उसके बाद जो यूएसए है वो भी उस जंग में शामिल हो जाता है, वो फिर बढ़ते बढ़ते एक वर्ल्ड वार III की सूरत हाल इख्तियार कर लेता है। तो वो जो तीसरी जंग अजीम होती है वो फिर फैलती जाती है, और दूसरी तरफ पाकिस्तान जो होता है वो उसमें यानी खुशहाली आती जाती है, क्योंकि वो ड्रीम्स के मुताबिक जब रियासती इदारे जब प्लानिंग करते हैं तो वो फिर पाकिस्तान में खुशहाली शुरू हो जाती है। तो जब जंग फैलते फैलते फिर पाकिस्तान तक आती है, तो इंडिया अपने इत्तेहादियों से मिल के तो पाकिस्तान पे एक बहुत बड़ी जंग मसलत करता है, और उस जंग को आप हदीसों में देखें तो ग़ज़वा हिंद का नाम दिया गया। तो इसमें पाकिस्तान की अल्लाह काले रंग के जंगी जहाज़ होते हैं जिनसे अल्लाह पाकिस्तान की मदद करता है, और वो जंग जब शुरू होती है तो दुश्मनों को यकीन होता है कि पाकिस्तान को वो नौज़ बिल्लाह ख़त्म कर देंगे, लेकिन पाकिस्तान जब अल्लाह की मदद से वो जंग लड़ता है तो वो पाकिस्तान जीत जाता है। और जो मुझे रीसेंट ड्रीम में आया कि वो ये है कि ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि पाकिस्तान वो जंग जीत जाए लेकिन पाकिस्तान का अल्लाह न करे 90% हिस्सा ख़त्म हो जाए, तो वो फिर उस इंडिया के बाकी इत्तेहादी आते हैं और वो जो 10% हिस्सा होता है उसको भी वो फिर ख़त्म कर देते हैं। तो जो मैक्सिमम डैमेज या नुकसान है पाकिस्तान का वो 10% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, तभी फिर वो पाकिस्तान मिडल ईस्ट में कूदता है, और मिडल ईस्ट में रशिया और अमेरिका जैसी सुपर पावर को शिकस्त देने के बाद वो पाकिस्तान अकेला पूरी दुनिया में सुपर पावर बन जाता है। अच्छा, 28 साल से आप ख्वाब देख रहे हैं, और 28 साल के बाद जो है आपको अब क्यों ख्याल आया कि मैं ये ख्वाब शेयर करूँ लोगों से? जैसे कि मैंने पहले भी बताया कि मुझे ख्वाबों में 2014 में ये पहली बार मुझे ख्वाब में आया कि मैं अपने ख्वाब जो हैं वो लोगों से बयान करूं, तो ये मेरे लिए भी बहुत शॉकिंग था कि इतने सालों के बाद ये अचानक क्या हुआ कि मैं ये ख्वाब क्यों शेयर करूं। तो फिर
इसमें फिर आहिस्ता आहिस्ता बात जब आगे गई तो दिसंबर 2014 में एक ही रात दो बार हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में आए और उन्होंने फरमाया कि तुम अपने ख्वाब लोगों से बयान करो इस्लाम को बचाने के लिए और पाकिस्तान को बचाने के लिए। इसके अलावा मुझे ख्वाबों में ये भी दिखाया गया है कि जो पाकिस्तान है ये यानी इस्लाम के तीन किले होते हैं भरे किले, उनमें से तीसरा और आखिरी पाकिस्तान किला होता है। तो जो पाकिस्तान है इसको फिर हम मुसलमान बचाने में कामयाब हो जाते हैं और फिर पाकिस्तान में ये जैसे खुशहाली आती है। तो मेन मकसद इन ख्वाबों के शेयर करने का यही है कि जो आने वाले इवेंट्स हैं उनके लिए प्लानिंग की जाए। इवन मुझे एक ख्वाब में ये भी आया था कि पाकिस्तान की जो आर्मी है इसको अपनी तादाद डबल कर लेनी चाहिए, दुगनी कर लेनी चाहिए, ताकि जो मुस्तकबिल में इवेंट्स आने हैं उनको हैंडल करने के लिए उनको बेहतर तरीके से ऑर्गेनाइज अच्छा कर। कासिम साहब, ये बताइएगा कि आप ऑलरेडी कह रहे हैं कि इमरान खान साहब की हुकूमत ख़त्म हो जाएगी, हाथ वो कड़े कर देंगे, तो आपके तशहीर करने का मकसद क्या है? जो मुझे ड्रीम्स में आया है कि वो 30% का टाइम इमरान खान को यानी लोग देखते हैं कि यानी एक उस ड्रीम में ये होता है कि एक हॉल होता है उसमें कुछ लोग होते हैं कि वो इमरान खान साहब के बारे में बात कर रहे होते हैं कि इनकी गवर्नमेंट तक कब तक चलेगी। तो मैं उनसे कहता हूँ कि अगर इमरान खान साहब जो हैं वो अभी संभलिए तोड़ते भी हैं तो वो दोबारा इलेक्शन होंगे और वो फिर वोट लेके फिर वही हुकूमत बनाएंगे। वो इसलिए कि जब तक उनके जो वोटर्स और सपोर्टर्स हैं वो इमरान खान साहब का 30% टाइम नहीं देख लेते, यानी उनको यकीन नहीं हो जाता कि वाकई इमरान खान साहब जो हैं वो फेल हो रहे हैं, तब तक वो उन पे ही बिलीव करते हैं। फिर जब वो 30% का टाइम अब ड्रीम्स में आया, अब इसमें ये नहीं कहा जा सकता कि वो कितने अरसा होगा, तो उसमें फिर ये है कि वो उनके वोटर्स और जो सपोर्टर्स हैं वो 100% यानी मायूस हो जाते हैं कि इमरान खान साहब जो वादे करके आए थे वो उस तरह से कामयाब नहीं होने वाले। तो फिर मैं उनसे कहता हूँ कि उनके बाद एक सियासी बहरान तरह एक सियासी बहरान पैदा हो जाता है, तो उसके बाद एक नया निज़ाम लेके आया जाता है जिसके बाद वो फिर अच्छा कासिम साहब, ड्रीम्स की हकीकत क्या है? ड्रीम्स की हकीकत कुछ इसमें आप देखें तो अहादीस भी हैं और इसमें कुरान में भी इनका जिक्र है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा से फरमाया कि जो नबूवत है उसका सिलसिला उन पे ख़त्म हो जाएगा लेकिन जो बशारतें हैं वो बाकी रह जाएंगी। तो सहाबा कराम रज़ी तआला अन्हु ने पूछा कि ये बशारतों से क्या मुराद है, तो उन्होंने फरमाया कि सच्चे ख्वाब। तो अगर हम हिस्ट्री में भी देखें तो एक हमें बहुत अहम वाक़या मिलता है नूरुद्दीन जंगी साहब का, तो उनको भी एक ख्वाब ही आया था और उस ख्वाब के ज़रिए उन्हें बताया गया था कि कुछ बकबख्त लोग हैं वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक तक पहुंचना चाहते हैं। तो वो फिर उनको ख्वाब में दिखाया गया बल्कि उनके चेहरे भी दिखाए गए, तो फिर उन्होंने उन लोगों को ढूंढा और उनको उनके सर कलम किए। तो ये भी अगर आप देखें तो ये ख्वाब की यानी अहमियत ये बताता है। फिर जो क़यामत के करीब जो लोगों को ख्वाब आएंगे उनमें से भी बहुत कम होंगे जो सच्चे नहीं होंगे। अच्छा ये खिलाफत उस्मानिया के बारे में कोई ऐसा ख्वाब जो आपने देखा? खिलाफत उस्मानिया तुर्की जो तुर्की के बारे में मुझे ड्रीम्स में यही आता है कि जो तीन किले होते हैं उनमें से एक पहला किला जो होता है वो तुर्की ही होता है। ठीक है, तो जो इस्लाम के जो दुश्मन होते हैं वो उस तुर्की को पहले डिस्ट्रॉय करने की शुरू करते हैं, वो फिर डिस्ट्रक्शन जो है वो फैलती है फिर मिडल ईस्ट तक भी जाती है और फिर पाकिस्तान तक भी वो डिस्ट्रॉय करना चाहते हैं लेकिन वो फिर अल्लाह मदद करता है।